बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं मुश्ताक अहमद और आप देख रहे हैं मिस्टर फ़ायदा इलेक्ट्रिक टी है मेरा यूट्यूब चैनल। तो प्यारे दोस्तों, जैसे आप देख रहे हैं ये हमारे पास एक डबल एम्पेलर वाटर पंप है। तो इसके बैरिंग और मैकेनिकल सील आपने किस तरीके से तब्दील करनी है, वीडियो हमारी कंप्लीट देखें। अगर आपको इसके बारे में नहीं पता तो आप बासानी सीख सकते हैं। अगर आप अपनी मोटर के ख़ुद बैरिंग तब्दील करना चाहते हैं तो आपको किसी इलेक्ट्रिशियन को बुलाने की ज़रूरत नहीं, आप ख़ुद तब्दील कर सकते हैं। वीडियो प्लीज़ कंप्लीट देखें और सीखें कि किस तरीके से बैरिंग तब्दील किए जाते हैं।